तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया। और आज मेरी ब्लॉगिंग की शुरुआत हुई। अभी सुबह के बज चुके हैं 10:30। नाश्ता वगैरह मेरा हो चुका है, साफ़ सफाई हो चुकी है। अभी फ़िलहाल मैंने थोड़ी देर पहले कमरे की साफ़ सफाई की थी, तो आज मैंने अपनी अलमारी इधर खिसका इधर फिर खाली कर दिया, क्योंकि मेरा यही काम रहता है, कभी इसको इधर खिसकाना, कभी इसको इधर खिसकाना। ठीक है। और साथ ही साथ में ये मेरा पहले वाला ट्राईपॉड है, मतलब ये मेरी जेठानी का था। मेरे जेठानी ने दिया था मेरे को, बोला तो व्लॉग वगैरह बनाती है, तो बोला इससे बना लिया कर। और साथ ही साथ में यहाँ इतना ज़्यादा गर्म होने लग गया ना कि मैंने सोचा आज कूलर निकालती हूँ। तो कूलर मैंने निकाल दिया, बट ये गड़बड़ हो गई। गड़बड़ ये हुई, आपको दिखाती हूँ मैं। इसका ना एक पैर टूट गया, मतलब ये निकल गया ये वाला। ठीक है, इसको जुड़ाना है, अभी जुड़ ही नहीं रहा है। इसको अभी धो के इसमें मैं पानी भरूँगी। इसको खोलते पहले इसको साफ़ करती हूँ, इसमें धूल ही धूल हो रखी है। इसको खोलूँगी, इसकी साफ़ सफाई करूँगी, तब इसमें पानी डालूँगी। और उसके बाद मस्त करके पानी वगैरह भरूँगी और तब चलाऊँगी उसको। आज दिन में भी इतना गर्म हो रहा है ना, मैं तो दिन में नीचे चली जाती हूँ मम्मी के रूम में सोने के लिए। और रात को तो खिड़की वगैरह खुली रहती है, तो फिर भी थोड़ा बहुत ठंडा रहता ही है। पर दिन में तो बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है ऊपर। तो आज मैंने सोचा आज कूलर लगाती हूँ। ठीक है, तो अब जल्दी से पहले उसको साफ़ वगैरह करते हैं, फिर उसमें पानी वगैरह भरते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। दोस्तों ये रहा कूलर। इसको मैंने ना भी खोल रखी है, इसकी कील है, क्योंकि पानी भरने के लिए ना मैंने कहा पाइप से तो कब तक ऐसे भरती रहूँगी। दोनों नल चलाऊँगी और पानी भर दूँगी फटाफट से। अब बात तो मैंने दोनों बाल्टी लगाई है, ये तो भरने वाली। एक में चालू पानी, ये चालू पानी है ना, सॉरी ये चालू पानी है, ये टंकी का पानी है। गुनगुना सा हो रखा है, इसको ज़्यादा नहीं डालूँगी मैं, इसको ज़्यादा डालूँगी क्योंकि ये ठंडा पानी है ना, इसलिए इसको लेके चलते हैं। ठीक है दोस्तों, और डालते हैं अपने कूलर में। आज दिन में नीचे नहीं जाना पड़ेगा, इसमें डालते हैं। गाइस आज इससे मम्मी के लिए बनाएंगे बनाना शेक। ठीक है, इससे मम्मी के लिए बनेगा बनाना शेक। बनाएंगे मम्मी के लिए मस्त करके बनाने वाला शेक, जिसमें मैंने केले, दूध और चीनी डाल दी। अब इसको बंद करते हैं, इस पर भी लगाते हैं ढक्कन में। ऊपर ही भूल गया उसको, कौन जा रहा है ऊपर ट्राईपॉड लाने के लिए। दिख रही हूँ ना, इसमें लगाऊंगे फिर ढक्कन। अब देखो दोस्तों, मम्मी के लिए बनेगा मस्त वाला बनाना शेक। इसको लगा के मम्मी, इसको पिला के मम्मी इतनी जल्दी काम करेगी ना, तुरंत खाना भी बन जाएगा। भाई इस सूप को, इसको पी के ना, केले के जूस को पी के ऐसे काम करेंगे कि ऐसे तो रोबोट भी नहीं। ये देखो मम्मी के लिए मस्त वाला। ये बन गया मेरे लिए, क्योंकि मुझे बुखार हो रखा था ना, तब इसलिए तबीयत खराब। चलो भाई, इसको निकालते हैं गिलास में। पहला न्योता दिया भगवान को, देते हैं मम्मी को। यार दोस्तों, मम्मी के लिए कुछ चीज़ लाओ ना, तभी मम्मी का हाथ धोने हो जाता है, गाय को रोटी देना हो जाता है। जल्दी पी के बताओ कैसे हो रहे हैं। मिट्टू नहीं होना। दोस्तों शाम का मौसम देखिए एकदम बारिश वाला हो रखा है, उधर बिजली भी चमक रही है। क्या पता शाम को बारिश हो जाए, होनी चाहिए मेरे हिसाब से तो बारिश, ताकि गर्मी भी कम हो। नहीं तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। मैं तो नहा धो के फिर बैठ गई छत में, और ये देखो पूरा उधर काले काले बादल आ रखे हैं, पूरा मौसम उधर काला हो गया। उधर तो देखो बादल नहीं है, पर इधर देखो, इधर पूरे काले काले बादल छा गए। अब जाती हूँ मैं अभी नीचे, खाना वगैरह बनाती हूँ जल्दी से। ठीक है गाइस, अभी बन रहा है रात का खाना। रात के खाने का नाश बना रही हूँ
मटर पुलाव, अभी इसमें मैंने चावल भिगा के रखे हैं। ये मटर और अरहर, ठीक है। इसमें मैंने हरी मिर्च और टमाटर पीस दिए हैं। इसमें लहसुन और प्याज भी बारीकी से कर दिए हैं, ठीक है। इसमें मैं बनाऊंगी दलिया। इसमें मैंने दलिया भिगाने के लिए रख दिए हैं। सारे काम मैंने फटाफट से कर लिए हैं। अब जल्दी से मुझे बनाना है। दिन का फाड़ बचा है, मूंग का फाड़। मुझे जल्दी जल्दी खाना बनाना है गाइस, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पुलाव तैयार है, दही तैयार है, दलिया तैयार है, सब फिट फॉर है। अब खाने में देरी है बस। तो दोस्तों रात का खाना भी मेरा हो चुका है और आपने सुबह देखा होगा कि मैं कूलर सेट कर रही थी। तो जैसे कि आप लोगों को पता है मैं दिन में कूलर सेट कर रही थी। तो पता क्या है, ये कूलर थोड़ा छोटा है ना, तो इसकी हवा ऊपर तक ठीक से नहीं आ पा रही। दिन में थोड़ा नीचे था ये, तो अब मैंने इसमें चौकल रख दिया है, चौकल के ऊपर रख दिया है इसको। तो अब ये थोड़ा ऊपर आ रहा है, तो इसकी हवा भी अब थोड़ा बैठ तक आ रही है। नहीं तो इसकी हवा पता कहाँ जा रही थी, यहाँ टकर रही थी इसकी हवा। तो अब पूरा ये, तो अब इसकी पूरी हवा ऊपर आ रही है। तो अब करते हैं इस ब्लॉग को यहीं पे समाप्त। आशा करती हूँ आपको आज का ब्लॉग पसंद आया हो। अगर ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय, शुभ रात्रि।